let's start, children. Miss Sparrow, what do you do? Chirp all day, choo choo choo. Mr. Owl, what do you do? Hoot at night, tweet tweet too. इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब हुआ मिस स्पैरो आप क्या करते हो? सारा दिन क्या करते हो? चू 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 करते हो। और मिस्टर आउल आप क्या करते हो? सारी रात ट्वीट ट्वीट टू करते हो, बहुत सारी आवाज़ निकालते हो। अब ये राइम्स आप लोग लर्न कर लीजिएगा। सो आई विल टीच यू द नेक्स्ट राइम्स इन माय नेक्स्ट वीडियो। टिल देन टेक केयर, बाय बाय।